ग्रेवी लॉलीपॉप। तो अब इसको टेस्ट करते हैं, काफी स्पाइसी लग रहा है। मिर्ची मेरे स्टाइल में। हाय हाय हाय, इसे खाकर देखकर तो मेरा पिछवाड़ा जल रहा है। तो सोचो इसका क्या होगा सुबह जब रॉकेट बाहर निकलेगा तड़फड़ता, फिर बोलेगा हेलो जी, वेलकम बैक टू द अनदर वीडियो। तो आज हम बात करने वाले कुंभकर्ण के रिश्तेदार के बारे में। मतलब कि वो लोग जो खाने का चैलेंज लेते हैं यार, वही। ओके ऐसा ही कुछ जो खाना कम खाते और ठूसते ज्यादा है। तो आज हम उन्हीं के बारे में बात करने वाले। तो लेट्स स्टार्ट। अरे मैंने पहले ही कहा था कि ये खाते कम है और ठूसते ज्यादा है। शर्म करो, भगवान से डरो, वालो भगवान से डरो, कुछ अच्छा करो लाइफ में। अरे ऐसे खाते देखकर तो एक बार कुत्ता भी शर्मा जाए, वो भी बोल उठे कि ये कौन सा प्राणी है बे जो हमसे आगे निकल गया। क्या बढ़िया था गुरु। कितना भी खाए भूखा ही रहता है। भाई साहब, पेट ही या कुआ जो खाता ही रहता है, मुंह के अंदर जा नहीं रहा फिर भी ठूसे जा रहा है। पता है व्यू के लिए करना पड़ता है, परंतु इतना अत्याचार। अबे ये मुंह है तेरा, नुन्नू नहीं है जो इतना अत्याचार कर रहा है। और हाँ, इसको देखकर एक मीम याद आ गया। अजीब जानवर है, कितना भी खाए भूखा ही रहता है।